हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए दो क्यूट से मुर्गे की वीडियो लेकर आई हूँ। ये मुझे गली में टहलते हुए दिखाई दिए, तो ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना ली। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा, तो लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को एंजॉय कीजिए। चल बेटा, तो कम से कम सब जाग तो जाइए। हाँ देखत तो भाई। मत कर मत कर मत कर, कितना सुंदर लगा था अंकुल। के अरे कोई के अभी तक हम वही दौड़ के जाना। नहीं मत कर नहीं कर। ताकत फिर से मार।